तो मथुरा से आ गई है रिमझिम आप सबसे मिलने के लिए, और ये वो पत्नी है, कैसी पत्नी है ये खुद बताएगी, कैसी पत्नी है ये। मैं मथुरा बेस्ड लाइक हाफ यूपी और हाफ बंगाली हूँ इस वेब सीरीज में, एंड माय नेम इज रिमझिम। वो बहुत ही फोकस्ड है टू मेक हर मैरिज वर्क, एंड शी इज हैड एन अरेंज्ड मैरिज जैसे यूपी में होते हैं, लेकिन शी इज़ वेरी फोकस्ड दैट इट हैज़ टू वर्क, and she's very dedicated to her husband, and her whole thing is just she's got like blinkers on for her husband basically. Very sweet, very sweet, shy, nice, that's it. तो ये कॉमेडी के मतलब पूरा जो बैकग्राउंड हो गया वो कॉमेडी इसमें ज़्यादा दिखाई दे रही है, ऐसे कुछ क्या है ये कहानी? हाँ ये कहानी कॉमेडी भी है, रोमांस बेसिस ऑफ द होल थिंग इज रोमांस, लेकिन ये बहुत ही कॉमिकल है, इसमें बहुत ही देयर इज जस्ट लाइक अ लॉट ऑफ मैजिक इस वेब सीरीज, सिचुएशनल कॉमेडी, इट्स सिचुएशनल कॉमेडी बट इट हैज अ वेरी स्ट्रॉन्ग स्टोरी लाइन व्हिच इज बेस्ड ऑन लव, एंड इट्स आल्सो गॉट सम स्केरी एलिमेंट्स, इट्स गॉट फन स्केरी एलिमेंट्स, सो इट्स गॉट सुपरनैचुरल आल्सो, इट्स इट्स गॉट अ लॉट ऑफ ड्रामा इन इट, एंड इट्स फॉर ऑल काइंड्स ऑफ ऑडियंसेस, इट्स फॉर you can watch this with your parents, you can watch this with your kids and your lovers, and it's like it's actually a Bollywood film, but the way they have shot it and formatted it is like a web series, but so it's different from other web series in that way. तो काफी web series का trend चल रहा है यहाँ, तो उस trend में अब रिया भी शामिल हो गई है। हाँ definitely, मुझे web series में ही focus करना है, and I am doing more web series, और हर web series में मैं जो character portray कर रही हूँ it's all very different, like in this I'm playing this Rimjim girl and she's like a traditional UPI at half Bengali girl. In my next web series I'm playing a very bold character, she's an agent, and in the next web series I'm playing this college girl who's very like sexy and everything. So her web series may I'm looking out for different roles, and I think web series is amazing today, and I'd love to be a part of it. तो कहेंगे मतलब बॉम टच भी हो गया इसमें, हाफ बॉम है क्योंकि हाँ, तो बोल्ड एंड ब्यूटीफुल बॉम्स आर लाइक फेमस, मतलब यही टैग लाइन यूज होता है, तो कितना रिया इसमें कितनी मतलब बिंदास कितनी नजर आ रही है इन दिस? वेल आई थिंक आई हैव जस्ट प्लेड माय सेल्फ, आई हैव नॉट, फॉर मी बोल्ड एंड ब्यूटीफुल इज अ पर्सनालिटी एंड इट्स नॉट अबाउट द वे यू ड्रेस, एंड आई थिंक वुमेन लुक मोस्ट ब्यूटीफुल इन साड़ीज, so in this entire web series the best part about it is that I am wearing a sari, but at the same time it's my character which is just me, it's the way I am naturally, how I am, how I naturally talk to people, how I naturally have whatever I am naturally, like I'm talking to you, this is just what I have played in the web series, so I'm very happy about that. Acha shooting experience kaisa, kahan kahan shoot hua, kaisa anand hai aapke project, kaisa hai hamare sath? So shooting was in Mathura, एक when we shot next to the ghats, और एक beautiful घर पर हम लोग shoot किया था which had beautiful छत्स, we had a langur looking after the shoot location all the time because there were too many monkeys, and the location was very different, I've never been to Mathura city before, there's a lot of traffic, there are cows running around in the middle of the street, there are pigs running around all over the street, there's no control of traffic, people are just eating all the time, people are just like kitna khaya riya, my god, when I put on 5 kilos when I came back from Mathura, I put on 5 kilos, kya kya khaya, chhole bhature, raj kachori, aloo tikki, aloo chaat, idlis, dosas, jo bhi mila maine khaya sab kuch khaya, chips, Mathura is very famous for chips, aur all the Mathura sweets, everything, the lightest food is also cooked with ghee, so I put on 5 kilos when I came back, I enjoyed myself. Achha, and Anand ke saath Anand bhi hai isme, Anand Vinod Sharma, he's a very good actor, so I had a great time working with him because when you work with a good actor your work also improves, so he was very helpful. My co-actress Vinny Arora, she's also part of the web series, she was also a very good actress, I had a great time with her, so they both are like my friends now, and I really really enjoyed working with both of them, they made the experience even more memorable. कितना एंटरटेनिंग मतलब ये सीरीज रहा, तो कितना गाना, कितना डांस, क्या सब कुछ हुआ इस वेब सीरीज में? सब कुछ है, डांस है, डांस नहीं है लेकिन सॉन्ग्स है, रोमांटिक मोमेंट्स है, कॉमेडी मोमेंट्स है, हॉरर मोमेंट्स है, मैजिक मोमेंट्स है, आप स्पेशल इफेक्ट्स भी देख सकते हो, बहुत ही स्पेशल इफेक्ट्स है इसमें,
And I think the way each character has been acted out, they all are fun characters. None of them are boring characters, and they all are completely different from each other. Vinny's character is separate, my character is separate, Anand's is separate, Saksham's character, Siddharth's character. Everybody has a different part to play. So, and each character is special. So I think there's so much for the audience to see, and each person, you can relate to the character, different characters, and I think it's amazing. Very funny web series also. Please watch Pati, Patni Aur Voh. I don't know whether I'm the Patni or the Voh, so that's for you to see. And it's very funny because it's a comedy and it's also romantic. It's got a lot of different kind of special effects, which I'm sure you'll enjoy. So it's completely different from what you've seen before. I know that sounds very cliche, but it's a fact. So please go watch it and enjoy it. Is bar kya hai Pati, Patni Aur Voh? तो तीनों के बारे में कुछ बताएं। तो तीनों कहानी तो एक मिडिल क्लास स्मॉल टाउन इंसान की है, जिसकी ज़िंदगी में हम यूजुअली देखते हैं हमारे आसपास, हम इतना बिजी हो जाते हैं रोज़ की चीज़ों में, या हम इतने गुमसे हो जाते हैं कि रोमांस गायब हो जाता है। तो एक ऐसी आदमी की कहानी है जिसकी एस्पिरेशन नहीं है, सुबह काम पर जाता है, शाम को घर आता है, बीवी है लेकिन कोई रोमांस नहीं है। तो उसकी ज़िंदगी में जब सडनली टू मच ऑफ रोमांस आ जाता है, तो वो आदमी जिस सिचुएशन में फंसा है, ये कहानी उसके मजे ले रही है प्राइमरली। तो अनंत है वो कैरेक्टर जो उस सिचुएशन में फंसे हुए हैं। दो बहुत ही अच्छे एक्टर्स हैं, रिया और विनी। विनी अरोड़ा को हमने कास्ट किया था, विनी ने टेलीविजन पर बहुत काम किया है, बहुत ही स्पॉन्टेनियस हैं। विनी हैं और रिया हैं, इन दोनों ने मिलकर अनंत के साथ एक बहुत ही कॉमिक स्पेस में एक फंसे हुए आदमी की कहानी, जो मथुरा में सेट है, वो बताने की कोशिश की है। तो बहुत ही क्लीन स्पेस में है, मैंने एक टॉपिक सुन के ऐसा लगे आपको कि शायद पति पत्नी और वो है तो थोड़ा बोल्ड होगा, लेकिन नहीं, ये एक फंसे हुए इंसान की कहानी है और ऐसी है कि आप घर पे सबके साथ बैठ के यू कैन एक्चुअली एंजॉय। सो इट्स इन दैट स्पेस, इट्स बीन शॉट इन मथुरा इन वन शेड्यूल, सो इट हैज गॉट दैट यू नो फील ऑफ अ स्मॉल टाउन। जो लहजा है वो वहाँ का है, जो कैरेक्टर्स आप देखोगे, चाहे एक पंडित का कैरेक्टर है या रिया का कैरेक्टर है, रिया का कैरेक्टर भी बहुत ही, उनका नाम रिमझिम है, वो एक बंगाली फिल्म स्टार की बेटी है सीरीज में, लेकिन उनके फादर जो हैं वो पंडित हैं, यूपी के। तो वो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बेस में ही कॉमिकल है, और वो उनके बोलने के तरीके में, उनकी हिंदी अगर आप सुनोगे तो ऑटोमेटिकली एक थोड़ा सा बंगाली फील हिंदी है, तो हमने उसका बहुत ही स्वाभाविक तरीके से फायदा उठाया है। और आनंद ने कुछ हाल ही के फिल्मों में स्मॉल टाउन किरदार बहुत, उन्होंने टाइगर जिंदा में बहुत ही पॉलिश्ड रॉ ऑफिसर का किरदार भी किया था, लेकिन अगर आप सुल्तान देखोगे तो उन्होंने एक स्मॉल टाउन बॉय का बहुत अच्छे से कैरेक्टर प्ले किया था। ये वैसा वाला नहीं है, वो एक लड़के का कैरेक्टर था, ये थोड़ा सा एक इंसान का कैरेक्टर है जो शादीशुदा है, तो बहुत ही सुलझा हुआ इंसान है। तो शादी के नहीं है, ये बेसिकली है एक इंसान जैसा मैंने कहा, एक आदमी जो उसकी फैंटेसी की कहानी है, तो आपको लगेगा यार ये तो इसकी बीवी के साथ रोमांस है, लेकिन उसमें भी एक फैंटेसी है जो वो चाह रहा है, वो उसको मिल नहीं रहा है। तो जो चाह रहा है हमने उसको बहुत ऑब्वियसली सेक्स को नोट नहीं किया है, वो उसका रोमांस है, लेकिन कुछ ऐसी सिचुएशन है कि अब उसको मिला भी है लेकिन वो उसको हासिल नहीं कर पा रहा है। तो जब आप किसी फंसे हुए आदमी को देखते हो तो हमेशा आपको देखने वाले को मजा आता है, तो ये वैसी चीज़ है कि ही हैज रिया इन हिज फ्रंट, मतलब उसको रिया से मिली है लेकिन वो हासिल नहीं कर पा रहा है, तो ऐसी वाली कहानी है। एक जैसा मैंने कहा बहुत ही स्वीट स्पेस में है, और उसी हिसाब से ट्रीट किया गया है, बहुत ही फैमिली पर्सपेक्टिव से भी बनी हुई है। तो एक तरह से 4 घंटे का कंटेंट है, लेकिन एक तरह से अगर आप देखोगे तो बिल्कुल फिल्म के स्केल पे शूट किया गया है, तो कोई सेट नहीं, कुछ नहीं, सारी रियल लोकेशंस हैं, काफ़ी एक्टर्स दिल्ली और मथुरा से कास्ट किए गए हैं, बॉम्बे से काफ़ी एक्टर्स हैं, और कुछ फिल्मी हैं जैसे मैंने कहा विनी इज वन टेलीविजन फेस दैट वी हैव, बट अदरवाइज ऑल गाइस कम विद फिल्म।